जी टोयोटा टुंड्रा गाड़ी कस्टमर कह रहा है जी रोड पे चलते हुए कभी कभी गाड़ी जो है वो मिसिंग करती है। इस तरह लगता है जैसे आपका इंजन जर्किंग कर रहा है, तो कभी कभी करती है इस तरह। तो अगर इस तरह का फॉल्ट आता है तो सबसे पहले आपने क्या करना है, स्कैनर लगा के डीटीसी चेक करना है। अगर डीटीसी नहीं आ रहा, बड़ा सिंपल सा तरीका है, आपने लाइव डाटा ओपन करके इंजन का इसके अंदर आपने चेक करना है सिलेंडर। अगर 8 सिलेंडर गाड़ी है, ये गाड़ी 8 सिलेंडर है, तो हमने 8 सिलेंडर को सिलेक्ट कर लेना। ये देखें 8 ये लिखा हुआ है, यहाँ से 1 नंबर, ठीक है, ये मैंने सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे ये अभी 0 दिखा रहा है। गाड़ी स्टेबल है, आइडियल पोजीशन पे खड़ी है, ठीक है। जैसे ही हम इसको रेस देंगे, रेस देने पे हमने देखना है कि हमारा कौन सा सिलेंडर जो है वो मिस फायर कर रहा है। जैसे ही मिस फायर करेगा, यहाँ पे ये अपनी काउंट शो करेगा, 1 2 3 4 जितनी दफ़ा करेगा यहाँ पे शो करेगा। अभी बिल्कुल सही है, सारे सिलेंडर काम कर रहे हैं। तो इसको एक दफ़ा हम फुल रेस देते हैं और चेक करते हैं। ठीक है, ये देखिए मैंने फुल रेस दी है, कर रहा हूँ मैं। फिर गाड़ी को एक दफ़ा रेस देता हूँ। ये देखें, ठीक है, आपका ये 7 नंबर सिलेंडर जो है वो, ये देखें 7 नंबर सिलेंडर ने एक दफ़ा मिस फायर किया। ठीक है, आपने इस तरह कंफर्म करने के लिए 3 से 4 बार करना है। अभी ये एक दफ़ा बता रहा है, और दूसरे सिलेंडर भी आपने चेक कर लेने हैं। ये ऑल सिलेंडर मिस फायर एक दफ़ा उसने काउंट किया था, अभी फिर दोबारा 0 हो गया, यहाँ पे फिर 0 हो गया। अभी आइडियल पोजीशन पे आई है गाड़ी, तो सिलेंडर अपना सही काम कर रहा है। जैसे ही रेस देंगे तो जो सिलेंडर आपका सही काम नहीं करेगा यहाँ पे आपको शो करा देगा। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं आपकी गाड़ी में कौन सा सिलेंडर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।